अच्छा, ये से कफ लगी हुई है, जिसे कैनल कफ बोलते हैं, तो उसके लिए जाके इसमें दूंगा कुछ हनी और लेमन मिक्स करके देता हूँ। और फिर जब रात को इसको खाना देना है तो उसमें सिनेमम पाउडर खाने के ऊपर ½ टीस्पून वो दूंगा। 5 दिन ये 2 चीज़ें, या फिर चिकन सूप 5 दिन दोगे तो आपका कुत्ता ठीक हो जाएगा। इसको कभी इग्नोर नहीं करना। कैनल कफ हो जाए तो कोशिश करनी इसको ट्रीट करने की। बेस्ट ये 2-3 चीज़ें जो होम रेमेडी है, हनी का 1 चम्मच ले लो, आधा लेमन ले लो, इसे स्क्वीज करो, इसके पानी में थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करके तो किसी इंजेक्शन में डाल के, गर्म पानी वो जो इसको ये आराम से पी सके, इतना गर्म, इसको कोई प्रॉब्लम ना हो। आज मैं से वॉक करवा लेता होता हूँ। मैं वीडियो बनाने से पहले 1 दफ़ा 2-3 चक्कर लगवा के फिर वीडियो बनाता होता हूँ। तो हमने लीश की ट्रेनिंग तो आज कर ली है, ठीक है, क्योंकि मैं अभी इतना वो भी नहीं कर रहा। आज 10 तारीख है ना, 10 तारीख को ये एग्जैक्ट 5 महीने का हो गया है ज़्यादा। और जो फीमेल मैं बता रहा था वो उसकी वीडियो, इससे लास्ट वीडियो जो मैंने बनाई है उसके एंड में लगाऊंगा, ताकि उसका भी आपको कंडीशन पता चल जाए वो कैसी है। अभी हाँ, ये कह रहा था कि ये देखो जब ठंड में होते हैं तो इनका कोट कैसे शाइन कर रहा था, कैसे कलर डार्क बनता है। मैं फिर बार बार कहता हूँ, जो पाकिस्तान वाले कहते हैं ना, वो हैवी बोन बच्चे जब 8 वीक के, 40 दिन के, 45 दिन के हों, वो एक तो होते हैं डबल कोट फार वाले, हैवी कोट वाले, बड़े कोट वाले, तो वो वैसे ही लगते हैं। अच्छा, हैवी बोन का जिक्र ना किया करो, जो ऐसे माँ बाप के हैं वैसे इन्होंने करने ही करने हैं। आप ऐसे देख लिया करो कि आपको चार्ट चाहिए एक, ठीक है, वो मेरे पास पड़ा हुआ है, जिसे चाहिए वो नीचे कमेंट कर दे, मैं उसको दे दूँगा। आप इसके दिन और भी कितने वीक का ओल्ड है, कितने महीने की एज है, उसका वेट किया करो कि कुत्ता अकॉर्डिंग टू चार्ट जा रहा है, उसका वेट सारा ठीक है, इतना ही होना चाहिए इस उम्र में। और हाइट का चार्ट है, जो इतनी एज में इसकी इतनी हाइट होनी चाहिए, इतनी एज, अगर वो ये फॉलो कर रहा है तो बोन स्ट्रक्चर ये वो अच्छा फूड देने से हो ही जाता है। रॉयल कैनन, कोई भी आप घर का फूड, चिकन कीमा, बीफ कीमा, ये चीज़ें देने से ऐसे बोन स्ट्रक्चर ये वो बनता है। और ये जो 2022 का सिगर शो हुआ है उसमें जो इमरान हुसैन है, वो बोल रहे थे कि इस कुत्ते के पाँव वीक है, इस कुत्ते के ये ईयर नहीं इस्तेमाल कर रहा, इसका विदर शॉर्ट है, इसका जी फोरहेड अच्छा होना चाहिए था, इसकी क्रूप अच्छा होना चाहिए था। ये सारी चीज़ें, एक तो जेनेटिक है, दूसरा आप अगर कुत्ते को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो तो सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है स्विमिंग पाकिस्तान में, क्योंकि गर्मी होती है, आप उसे रनिंग बहुत ज़्यादा नहीं करवा सकते। तो जब वेदर शाम को अच्छा हो तो स्विमिंग करवाएं। ओए कम हियर, यू लीव देयर टू कम ऑन। सबसे बेस्ट यही है। हाँ, ये देखो ना, बाहर बांधने से, ठंड में रखने से इसका कोट देखो कैसे शाइनी हो गया। अभी तो खैर रिंकल पड़े हुए हैं, मैंने साफ नहीं किया। लीव इट, लीव। इसे है कि मुझे वॉक करवाए, एक ही जगह पे क्यों रहा। चल चल चल, लेट्स गो, दो दो। आजा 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 आजा, गुड बॉय। साथ साथ एक्सरसाइज, अगर आपका कुत्ता दूर ना आपसे जाए तो उसका बेस्ट ही हल ये एक ही हल है। बेस्ट जो ट्रीट है, चिकन सॉसेज है या कोई भी ट्रीट है पाकिस्तान में मिलती, डॉग ट्रीट, आप कोशिश करो कि
वो आपके हाथ में हो, ठीक है, ऐसे पकड़ी हो ऐसे, ठीक है, और साथ ऐसे ही आपका हाथ हो, और एक एक करके फीड करो, वो उसको आपके हाथ की आदत पड़ जाएगी, वो आपके साथ चलेगा। जैसे डॉग शो में एक राउंड ऐसा होता है जो अनलीश करके चलाते हैं, जो टॉप लेवल के डॉग शोज हैं, उसमें वो ऐसे करके चलवाते हैं। आप स्लो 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 स्लो, कभी भी डरो मत। आपका बस इतना टाइम होता है, कुत्तों ने जाके ओपन या चैंपियनशिप खेलनी होती है एक एज में, जब वो ओपन एज में चले जाते हैं। आप डेली बेस पे थोड़ी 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 इतना टाइम होता है आपके पास। कभी भी कुत्ते को मारो ना, अगर वो नहीं कर रहा छोड़ दो, नेक्स्ट डे ट्राई करो। थोड़ा होता यूज टू करता करता करता। जर्मन शेफर्ड इंटेलिजेंट डॉग है ये इन्होंने, इनके पास दूसरी चॉइस ही नहीं है, इन्होंने लर्न करना ही करना है। गुड बॉय, आजा आजा आजा, लेट्स गो। देखो ये अभी मेरे साथ साथ चल रहा है ना, मैं भाग रहा हूँ। ये सिर्फ और सिर्फ हाथ से फीड करने का कमाल है। ऐसे कहते हैं कुत्ता स्पॉइल हो जाता है, कोई स्पॉइल नहीं होता। हाथ से फीड करो, ट्रस्ट बिल्ड होता है। देखो साथ साथ है ना, ये सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ का कि आप हाथ से फीड कर रहे हो और साथ साथ चल रहे हो, कमांड दे रहे हो। एक कुत्ता अपनी लाइफ में, ये तकरीबन 6 से 10 साल उम्र है इनकी, ठीक है, और ये 200 लफ्ज़ सीखने की कैपेसिटी है। इंसानी 200 लफ्ज़, इंसानी ज़बान के 200 लफ्ज़ ये तकरीबन सीख जाते हैं अपनी लाइफ में। 200 लफ्ज़ बहुत ज़्यादा वोकैबुलरी के, बहुत ही ज़्यादा होता है। अच्छा, ये रिस्पॉन्ड ना कर रहे हो, लेकिन आप जो चीज़ें नॉर्मल दिन में बोल रहे होते हैं, वो कई दफ़ा ये ऐसे ऐसे आपको देख रहे होते हैं और कानों को इधर उधर कर रहे होते हैं। मतलब कि इनको पता होता है। मैक्स, कम हियर बॉय। गुड बॉय, गुड बॉय, गुड बॉय, गुड बॉय। अभी हमने घर निकल जाना। ये कफ कर रहा है, शायद आपने सुना हो कि नहीं, जैसे इसके ना गले में कुछ फंसा हुआ करने की कोशिश